विदर्भामध्ये जून महिन्यातसुद्धा पावसाची कमतरता होती आणि आता जुलैचा महिना सुरू झाला जुलैच्या महिन्यामध्ये नेमका कसा काय हवामान विभागाचा अंदाज आहे हे जाणून घेण्याचा आपण प्रयत्न करूया आपल्यासोबत नागपूर हवामान विभागाचे शास्त्रज्ञ प्रवीण कुमार सर आहे सर आ, क्या अंदाज आहे दिनों में किस तरफ बारिश का अंदाज है? तो जैसे अभी हम मीडियम रेंज की बात करें जिसकी फोरकास्ट हम पाँच दिन तक के लिए जारी करते हैं पाँच से सात दिन के लिए तो अभी बंगाल की खाड़ी में कोई ऐसा सिस्टम बनता हुआ नहीं दिख रहा है जो मुख्य वजह होती है हमारे विदर्भ के क्षेत्रों में भारी बारिश या अति भारी बारिश करवाने का लेकिन अभी फिलहाल अगले पाँच दिनों के अंदर या पाँच से सात दिनों में कोई ऐसा सिस्टम बनता हुआ नहीं दिख रहा है परंतु अभी जो हल्की से मध्यम बारिश है वो जारी रहेगी और साथ साथ जो हवाएँ रहेगी वो तीस से चालीस किलोमीटर एक दो जगह पर चलेगी और साथ साथ में जो थंडास्टॉम और लाइटनिंग होते हैं वो भी जारी रहेगा सर अगर जून के महीने में देखा जाए जून का महीना के बारे में सोचा जाए तो कितना डेफिसिट है विदर्भ में सो ओवरऑल विदर्भ की हम बात करें तो जो बारिश इस पर मिली है विदर्भ के जिलों के लिए पूरे विदर्भ को मिला करके वो माइनस सोलह परसेंट रहा है जो सामान्य की श्रेणी में आती है लेकिन जब हम बात करते हैं पश्चिमी और पूर्व विदर्भ को लेकर के तो पश्चिमी विदर्भ में जो बारिश हुई है वो सामान्य या सामान्य से अधिक रही है लेकिन पूर्वी विदर्भ के जिलों के लिए जो बारिश रही है वो सामान्य से कम रही है और उसका मुख्य एक वजह रहा है, है क्योंकि हमारी जो एक बे, बे वे ऑफ बंगाल में जो सिस्टम्स बनते वो नहीं बन पाए सिर्फ एक लो प्रेशर एरिया बना था जो हमें एक बच्ची बारिश दी थी अट्ठाईस और उनतीस को सर विदर्भ में देखा जाए तो अच्छी बारिश होती है बहुत ज़्यादा बारिश होती है कब तक इंतज़ार करना पड़ेगा अच्छी बारिश का कुछ अंदाज़ तो जैसा कि मैंने बताया कि जो भारी बारिश का एक मुख्य वजह होता है बंगाल की खाड़ी में किसी भी कम दबाव का क्षेत्र का निर्माण होना वो क्षेत्र जैसे निर्माण होंगे तो हम उम्मीद जता रहे हैं कि वो बारिश देगी और अच्छी बारिश देगी और ओवरऑल जो हमारा जुलाई महीने का जो मंथली आउटलुक है उसमें हम अनुमान लगाया है कि इसमें मानसून जो रहेगी मॉनसून की जो बारिश रहेगी जुलाई महीने के लिए विदर्भ के अधिकांश जगहों पर सामान्य सामान्य से सा अधिक होने की संभावना है एकंदर मजे पहला आठवड्यात जुलाई का जर बगितर सामान्य पाउस रहे अंदाज हवामान विभागा है मात्र तपुढ़े चांगा पावस का अंदाज सुधा हवामान विभाग व्यक्त करता है सुनील ढगे टी वी नाइन मराठी नागपुर हे आहे देशातील नंबर वन न्यूज नेटवर्क आणि आपण पाहत आहात टी व्ही नाईन मराठी काळजी तुमची हित महाराष्ट्राचं